अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आज मैं बहुत सीवियर प्रॉब्लम की तरफ आपका ध्यान लेके जाऊंगी। आजकल जो सीजनल फ्लू, बुखार और कोल्ड के जो भी मसाइल्स हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं बच्चों के लिए। माएँ बहुत परेशान हैं, मैं भी अपने बेटे के लिए बड़ी परेशान थी। तो ये मुझे फिर मेडिसिन जो है ना, मैं हर साल यूज़ करवाती हूँ अपने बेटे को। तो मैंने सोचा कि आप लोगों की अगर हेल्प हो सके तो मैं ज़रूर करूँगी। सॉफ्टन सिरप है जी, लोटाडाइन 5 mg है, ठीक है। लोटाडाइन जितने भी आप सिरप ले लें, मेडिसन्स ले लें, वो जो है ना एंटी अस्थमा है, ठीक है। रनी नोज़ के लिए है, वाटरी आइज़ के लिए है, स्नीजिंग के लिए है, हाई फीवर के लिए है, ठीक है। और अदर जितनी भी एलर्जीज़ हैं सबको ये क्योर करता है। ये जो कानों में ख़ारिश, गले में ख़ारिश है तो उसको ये क्योर कर रहा होता है, ठीक है। बुखार के लिए आप अरेनिक सिरप साथ यूज़ करवाएं। आप कोल्ड ड्रैक्स भी इस्तेमाल करवा सकते हैं, पेनाडोल भी, ब्रूफन भी, ठीक है। आप जो आपको इजी लगे, जो आपको जिससे आप सेटिस्फाइड हैं वो आप यूज़ करवाएं। ब्रूफन जो होता है ये फार्मूला ही पेन की रिलीफ के लिए। साथ आप में इसमें ना सेफिक्साइम औरल सस्पेंशन दें। ड्राई सस्पेंशन जो होता है ये एंटीबायोटिक का काम करता है, ठीक है। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो हैं उनको ख़त्म करता है। तो मेरे ख़्याल से तो जितने भी वायरल इन्फेक्शन है वो सब सब इस इन 3 मेडिसिन से क्योर हो सकते हैं आपके बच्चे के। और सबसे बड़ी बात है कि आप उनकी केयर करें। नोज़ के ज़रिए हवा मत जाने दें, क्योंकि फेफड़ों तक वो हवा जाती है और बच्चों को नमूनिया हो जाता है, ठीक है। और वो सीवियर कंडीशन होती है, बच्चा बहुत तकलीफ़ में होता है। मैं इस तकलीफ़ से गुज़र चुकी हूँ, इसलिए मैं कहती हूँ कि आप अपने बच्चों को इस तकलीफ़ से बचाएँ। आप ये तीनों मेडिसिन जो है ये घर पे रखें, सारी सर्दियों के लिए आप अपने घर पे रखें। बाकी मैं बच्चों की एक पूरी बास्केट जो है उनकी मेडिसिन से रिलेटेड पूरी बास्केट तैयार करूँगी, जो 1 मंथ से लेके 3 साल के बच्चों के लिए होगी, वो मैं आपसे शेयर करूँगी। तो आपने ये सारी मेडिसिन जो अपने घर पे मंगवा के रख लेनी है। और सबसे बेस्ट बात तो यह है कि आप अपने बच्चे की केयर करें, लेकिन जितनी भी केयर करेंगी ये सीजनल फ्लू, बुखार, ये चीज़ें बच्चे पे हमलावर ज़रूर होती हैं। तो ये तीनों मेडिसिन्स जो हैं ये उनमें क़ुव्वत मुदाफ़त को भी बढ़ाएगी और बच्चों को इम्यूनिटी के लिए आप उनकी खुराक पर ध्यान दें, ज़्यादा से ज़्यादा उनको खिलाएं पिलाएं और हेल्दी खिलाएं। दही, लस्सी, जो रेशा पैदा करने वाली दुआएं चीज़ें हैं, मतलब सॉरी, जितनी भी चीज़ें हैं उनसे परहेज़ करवाएं बच्चे को जितना आप करवा सकते हैं। उससे ये होता है कि बच्चा जो होता है ना वो जब इन चीज़ों से भी दूर रहेगा, थोड़ा परहेज़ भी करेगा, तो आप देसी टोटकों पर भी जाएं, लेकिन बच्चे की हेल्थ के मुताबिक आप उसको पहले डॉक्टर को दिखाएं। अगर डॉक्टर से आपकी इंशाल्लाह आपके बच्चे को अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करें, तो बच्चों को डॉक्टर को भी ज़रूर दिखाएं और ये चीज़ें घर पर रखें। तो मिलते हैं फिर किसी और अच्छी सी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।